her keyboard. गाइस इसके बाद हम जस्ट अपना फ्रेंड को वेट कर रहे हैं। वो कॉल करते ही हम निकल जाएंगे। इसके बाद तो कॉलेज पे आपको मिलते हैं। बाय बाय। गाइस हमने अपने फ्रेंड को रुक रहा है। आज लाइब्रेरी में सब कोई नहीं आया, बस हम दोनों। मुस्कान हाय कर दो। हाय। मुस्कान कहाँ? गाइस अभी हम लोग का डार्क लेक्चर है एंड कोई भी नहीं है, बस हम दोनों अकेला आए हैं सबसे पहले। एक लड़का वहाँ पे सबसे पहले आए हैं। वाह अरे बहुत गर्म है। अभी हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास पे जा रहे हैं और ये है मुस्कान। कितनी क्लास होगी है? हफ्ते में केवल 2 दिन। लोग कह रहा कितनी क्लास हो गई? अच्छा हो गई 4। कन्हैया है? कन्हैया है? हम लोग का अटेंडेंस ले रहे हैं, बट हम दोनों पीछे में क्या कर रहे हैं देखो। नहीं 5 मिनट का ब्रेक मिला है, 2 घंटा का क्लास वहाँ खेल रहे हैं और हम दोनों यहाँ पे देख रहे हैं। इसके फ्रेंड वहाँ खेल रहा है तो हम दोनों यहाँ से चुप के देख रहे हैं। हम दोनों को उसको जूम कर दो। 10 मिनट का ब्रेक मिला तो हम दोनों यहाँ चुप के देख रहे हैं। हाँ कहाँ पे? वेयर इज योर फ्रेंड? बाल उल्टा सा हो गया। और हाँ पुरंजय। ब्लैक वाला? हाँ नहीं वो रेड ना, उसका वाइट है। वाइट। पुरंजय अभी हम लोग को छुट्टी हो गया तो अभी हम और मुस्कान को पुरंजय जो लिफ्ट दे रहा है। वाह मुस्कान बहुत खुश हो रहा है। नहीं तो हमेशा हम दोनों पैदल जाते हैं। गरम हो रहा है, इसको भी डालते हैं। देखो आई एम नॉट ए गुड शेफ बट आई कैन मेक फूड जो खाने के लिए बिल्कुल ठीक ठाक हो गया। एंड गाइस डोंट लव बट ये है मेरा इसका ढक्कन। इसको बना ही देगा। ऐसे ही डाल देंगे साथ में।
के साथ बिरयानी में क्या है, ड्राई रोटी सूट है, ये देख बहुत टेस्टी है। इसको सब्जी में देख सकते हैं, ठीक है। इसको सब्जी, जो भी सब्जी में बोल के सब्जी में डालने से टेस्टी। बस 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 इतना नमक स्वाद अनुसार। Done. वाओ गाइस, देख सकते हैं डिनर। और ये अभी हम थोड़ा सब्जी बीन्स थोड़ा से था इसलिए बना लिया थोड़ा। वाह। और गाइस ये हम बताएंगे, ये हम लोग का वहाँ का लुक्तर है जो चिकन से बनते हैं, बहुत टेस्टी है। मेरे फ्रेंड ने दिया। हम लोग तो फोन से नहीं आ रहे हैं, इसका फोन से पीछे। वाह। वही तो हम ऑरेंज यार इतना टेस्टी लग रहा है, अभी खा के एक पीस। और ये क्या है? ये तो हम अभी मिलाया तो। ओ और ये क्या? ओ बड़ा बड़ा नहीं मिला, यही मिला था। हो जाएगा। ये लाए। तुम बेम्बू सूट लाए क्या? बेम्बू सूट नहीं लाया, देखा हम वो लाए। ओ देखो देखो, ये क्या है? ये क्या ना? ये को पता नहीं कुछ बनाया है। ओ तनम। और ये क्या है? पता नहीं। खोल के दिखाओ ना हमको। खोलो तो। और ये पेफा है, पेफा। वही तो गंदे रहे। हाँ। और वो क्या है? ये इचुंग है तो। Now I'm making this ramen. Look guys, 3x